दिनलोक उजागर राम दूत तुलित बल नाम अंजनि पुत्र पवन सुत नाम निवार सुमत के संगी कंचन बलन विराज सुबेशा

सुन्दरलाइ रघुपति गिनि बहुत बनाइ तुम मम प्रिय वर कहि सम भाइ सहस्र वदन तुम रोज अस कहि श्रीपति कंठ लगावि सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा नारद सारद सहित रहिसा जब को बेददिकपाल जाती कवि गोविंद कैसे कहत तुम उपकार सुभी मई गिनना राम मिलाय राज पद दिनु तुम्हारो मन्त्र विपीशन मानो बनकेश्वर वय सब जग जानि युतो दीन दयाई मधुर फल जानु प्रभु मुरुदिका मिद मुख माई चल लीला ति करे बच रंजनाई सुरगम काज जगत के जेती सुख अनुग्रह तुम्हारे ते राम दुवारी तुम रखवारी होत न जा बिनु पैसार सब सुख लए तुम्हारी सर

मन क्रम जान जो लावे सब पर राम तपस्वी राजा इनके काज सकल तुम साजा और मनोरथ जो कोई लावि सोइ अमित जीवन फल पावै चारों जुग प्रताप तुमारो हे कृषित जगत उजियारा साधु संत के तुम रखवारे आजु रणि कंतन रामदुलाय आस्था सिद्धी नाम दिग दाता असवर दीन जानकी माता राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा तुम्हारे भजन राम को पावे जन्म जन्म के दुख विसरा अंत काल रघुवर कुल जाई मिथ्या जन्म हरि भक्त कराय और देवता चिंतन धरे हनुमत से ही सब सुख बने संकट कटे मिटे सब पीरा जो तो सुमिरे हनुमत बल वीरा जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरुदेव की नाई